अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अक्सर टीवी में आवाज़ चली जाती है और या आवाज़ ख़राब हो जाती है, तो उसके लिए एक छोटी सी टिप है। ये टीवी के साइड पे एक जैक लगा होता है जो हेडफोन के लिए होता है। तो इस हेडफोन के जैक में ये घर पे पड़ा हुआ कोई भी हैंड फ्री का जैक लें, उसे आप इस जैक के अंदर 3-4 मरतबा लगाएं और फिर निकालें, लगाएं फिर निकालें। तो उससे क्या होता है, इसके अंदर कार्बन सा आ जाता है जिसकी वजह से साउंड या तो ख़राब हो जाती है या गायब हो जाती है। तो ये अक्सर 50% टीवी में ये अमल करने से उसकी आवाज़ सेट हो जाती है। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें।